तो ये गाइस कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो भाई बहुत सारे लोगों ने जो मोटो व्लॉगिंग का सेटअप तैयार कर लिया है और यहाँ तक कि मोटो व्लॉगिंग भी स्टार्ट कर दिया है। लेकिन भाई मोटो व्लॉगिंग में जो है मोबाइल से मोटो व्लॉगिंग करते वक्त जो है बहुत ज़्यादा विंड ब्लास्ट आ रही है। तो उस विंड ब्लास्ट को कैसे सही करना है वो आगे आपको इस वीडियो में पता चलेगा। लेकिन भाई वो विंड ब्लास्ट ऐसी है ना कि किसी थर्ड पार्टी ऐप से भी जो है वो सही नहीं हो रही है, मतलब आवाज़ बिल्कुल क्लियर नहीं आ रही। तो अभी आपको जुगाड़ आगे पता चल जाएगा आपको क्या चीज़ लगानी है जिसकी वजह से जो है विंड वॉइस नहीं आएगी। ठीक है, आपको आगे पता चलेगा। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो भाई आगे वीडियो में देखते हैं हमें क्या क्या सेटअप करना पड़ेगा। तो गाइस देखो ये जो है ये हमारा हेलमेट है, ठीक है। और यहाँ आपको चाहिए होगा एक मास्क, आप ब्लैक कलर का मास्क लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। और हमें चाहिए होगा एक स्क्रू ड्राइवर। और ये जो है भाई ये हमारे जो है ना ख़राब जैकेट का टुकड़ा है, ये देख रहे हो, ये आपको जैकेट के अंदर के साइड में जो कपड़ा होता है ना ये वो है, ठीक है। आपको एक ये चाहिए होगा। और ये जो है हमारा ईयरफोन है, ठीक है। ये जो है ईयरफोन में लगेगा और ये जो है ये हेलमेट में लगेगा, ठीक है। अब ये हेलमेट में कैसे लगेगा वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। तो भाई देखो ये जो अपना हेलमेट है, ठीक है। हेलमेट के अंदर के साइड में अभी आपको दिखाता हूँ मैं। ये जो आप देख रहे हो ना ये दो नट है, दो नट आपको यहाँ मिल जाएंगे ऊपर नीचे, और दो नट जो है इस साइड में ऊपर नीचे मिल जाएंगे, ठीक है। आपको इसको खोलना है और मास्क सेट करना है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ वो मास्क कैसे सेट होएगा। तो गाइस ये देखो तीनों तरफ के जो मैंने एक एक पेज खोल लिए हैं, ठीक है। ऊपर ऊपर के पेज मत खोलना, सिर्फ नीचे नीचे के पेज खोलना। ये देखो इसमें बस मैंने जो है नीचे का पेज खोला है, ऊपर वाला पेज जो है नहीं खोला है, सिर्फ नीचे नीचे के पेज खोलना भी। फिर आपको ये मास्क लेना है और कुछ इस तरीके से सेट कर देना है, ठीक है। ये मास्क जो है ऐसे होकर सेट हो जाएगा ना, तब आपको जो है विंड ब्लास्ट जो है काफ़ी ज़्यादा रुक जाएगा, ठीक है। तो ये बाकी के जो मास्क के हिस्सा जो है इसे अंदर के साइड में जो है यहाँ पे हम इसके अंदर जो है सेट कर देंगे। और ये सेट कैसे होएगा भाई, एक पतला सा स्केल ले लेना, ठीक है। ये देखो ऐसा स्केल ले लेना, एक स्केल को जो है आप सेट कर लेना अंदर की साइड। ये जो देखो इनको ऐसे करके यूँ धक्का दोगे ना, तो ये देखो ये जो ना अंदर जाके सेट हो जाएंगे।
तो गाइस देखो, ये जो हमारा सेट हो चुका है बिल्कुल एकदम फुल बढ़िया तरीके से, दोनों तरफ से कोई छोड़ के मैंने जो है पूरा सेट कर दिया है इसे। ठीक है, अभी इसमें कोई प्रॉब्लम आने वाली है नहीं वैसे। बाकी इसके जो बटन खुले थे वो मैंने वापस लगा दिए। ठीक है, ये हमारा जो हो चुका है। अब ये देखो, ये ना कुछ ऐसा लग रहा है। ठीक है, ये ऐसा लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ब्लैक में लेके लगा देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, ये हमारा हो चुका है। हेलमेट को रखते हैं साइड में। अब ये देखो भाई, ये ना कुछ ऐसा कपड़ा है, इसमें ना ये जो धागे से है। ठीक है, ये क्या करेंगे, ये जो है हमारे, ये हमारा है ईयरफोन। ठीक है, ये जो है ईयरफोन है हमारा, इस पर जो है ये रहा माइक, ये देखो, ये जो ना माइक है, यहाँ पे माइक पे हमें यूँ रख के इसे जो है रोल कर देना है। रोल करके आप चाहो तो इस पर जो है ना रबड़ लगा सकते हो, इधर और इधर, बीच में मत लगाना क्योंकि बीच में माइक है, हो सकता है माइक दब जाए। अब ये रबड़ लगा के जो है ना हमें हेलमेट में जो है सेटअप कर देना है। इतना हो जाने के बाद, उसके बाद अब मैं आपको एक बार टेस्ट करके दिखाता हूँ, बिफोर एंड आफ्टर का आप खुद देखना फर्क और मेरे को बताना कमेंट में, और ट्राई करके देखना। तो देखो भाई, ये जो है ना यहाँ पे हमें जो है एक छोटा सा पतला सा कट लगा लेना है। क्यों? क्योंकि ये जो है हमें यहाँ पे ये द्वारा से लगाना पड़ेगा। ठीक है, ये द्वारा से लगाना पड़ेगा। वैसे ये जो है आप, अगर आप 4000 से स्टार्टिंग वाले जो हेलमेट होते हैं ना, अगर आप वो लोगे स्पोर्ट्स हेलमेट, तो आपको उसमें जो है ना ये लगा हुआ मिलेगा। ठीक है, वैसे तो ये हमने जुगाड़ करके लगाया है, कोई बात नहीं, 10-20 रुपये का मास्क आता है भाई, मास्क लगा दिया, काम ख़त्म हो गया अपना। ठीक है, अब यहाँ पे एक पतला सा कट लगाना है, ज़्यादा बड़ा नहीं, बस हल्का सा यूँ कट लगाया, और उसमें से बस ये जो नीचे की बेल्ट जो है ना, ये बस निकल जानी चाहिए। ठीक है, तो पहले मैं इसमें कट लगाता हूँ, सेट करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो गाइस देखो, क्या मैंने जो है हल्का सा कट लगाया है, इसमें से बेल्ट बाहर निकाली। ठीक है, ये बेल्ट हमारी अंदर जो है यहाँ पे टाइट हो चुकी है, ये देखो। ठीक है, और इस पर जो हमारा सेटअप लग जाएगा, और फिर हम अपना मोटो व्लॉग आराम से कर सकते हैं। और इस बार जो है ना भाई, हम थोड़ा अलग तरीके से जो है अपना माइक सेट करेंगे। और वो माइक कैसे सेट करेंगे, जो पहले हम माइक को इधर लगाते थे ना, अब वो माइक को हम इधर लगाएंगे। इससे क्या होता है ना, ये जो ना, ये हमारा ईयरफोन वाला माइक है, ये जो ना थोड़ा मतलब अच्छी तरीके से रिकॉर्ड करता है, थोड़ी एक्स्ट्रा आवाज़ भी रिकॉर्ड करता है। तो ये ना हमारे यहाँ पे लगा रहेगा ना, तो ये ज़्यादा रिकॉर्ड करेगा। अगर ये सामने में रहेगा ना, तो आवाज़ ना आपकी थोड़ी फटी सी रिकॉर्ड होएगी। ठीक है, इस बार जो हम यहाँ पे लगाएंगे, तो ये जो है ना थोड़ा सा अच्छी तरीके से रिकॉर्ड करेगा। ठीक है, तो अभी ये पहले मैं इसको सेट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको पुरानी वाली क्लिप दिखाता हूँ, बिना कुछ सेटअप लगाए, सिर्फ ये नॉर्मल सेटअप लगा के जो मैंने रिकॉर्ड करा था वो। और उसके बाद ये जो हमने ये जो जुगाड़ लगाया ना, इसके बाद जो रिकॉर्ड करके मैं आपको वो वाला दिखा दूँ। ठीक है, तो गाइस अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं नॉर्मल, बिना जुगाड़ लगाए रिकॉर्ड कर रहे हैं। अभी देखना आप विंड ब्लास्ट कितना आ रहा होगा इसमें। हल्का सा स्पीड अप करता हूँ, देखना आवाज़ से आ रहा है, इसमें विंड ब्लास्ट आ रहा होगा। तो इसीलिए जो हम जो है ना जुगाड़ उठाइए, क्योंकि ये आज निकाल से जो है ना हवा पार करती है, इसी हवा को हम रोकेंगे। तो अभी पहले करते हैं हल्का सा और स्पीड अप करते हैं, जुगाड़ लगाए, फिर आगे आपको जो है ना ब्लास्ट ज़्यादा आ रहा है, आवाज़ से ज़्यादा जो है आपको हवा की आवाज़ सुनाई देगी। किसी चीज़ का भी जो है फिक्स करेंगे। तो गाइस अभी जो हम निकल चुके हैं, और ये जो भी मैंने जुगाड़ लगाया है इसकी वजह से देखते हैं रिकॉर्ड हो रहा है। वैसे नॉइस आप लोग बताना कि कैसी, मतलब विंड नॉइस ज़्यादा आ रही है या नहीं आ रही है।
मैंने थोड़ा सा स्पीड अप किया है, आप लोगों का स्पीडोमीटर भी दिख रहा होगा। आप लोग बताना वैसे विंड नॉइज़ ज़्यादा तो नहीं आएगी, क्योंकि हमने जो है राइट साइड की पैडिंग में जो है माइक को फिट कर दिया है, और माइक पे भी जो है हमने ठंड में जो हम जैकेट पहनते हैं ना, उसके अंदर का गर्म वाला जो कपड़ा होता है, मतलब जो धागे से निकले होते हैं, हमने उसको जो है माइक पे लगा दिया है। बाकी आप लोग बताना कैसे विंड नॉइज़ आ रही है या फिर नहीं, कमेंट में आप लोग बताना, ठीक है। तो गाइस आप लोग बताना कि अगर आप लोगों को माइक सेटअप की वीडियो चाहिए ना, कि माइक कैसे सेट करना है, कहाँ पे सेट करना है, तो उस पर भी जो मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। आप लोग जो है अगर 15 कमेंट भी कर देते हो ना, तो एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। अभी ज़्यादा विंड नॉइज़ तो आएगी नहीं, मतलब विंड ब्लास्ट आएगा नहीं, क्योंकि हमने पैडिंग के बीच में लगा दिया है और ऊपर से उस पर कपड़ा भी लगा दिया, तो वैसे ज़्यादा फालतू की नॉइज़ तो रिकॉर्ड होनी नहीं चाहिए। बाकी फिर भी हम कोशिश करेंगे फालतू की विंड नॉइज़ तो रिकॉर्ड होने नहीं देनी हमें।